রাত্রি সনাতন হিন্দুদের একটি অন্যতম পবিত্র উৎসব এটি নয়টি রাত্রিব্যাপী পালিত হয় নয় দিন ও নয় রাতের উৎসবে নাচ গান মিষ্টি এবং পরম শক্তিমান দেবী পূজিত হন বিশ্ব শান্তির জন্য ও সকলের মঙ্গল কামনায় মা শক্তির পুজো করে আসছেন বিশিষ্ট সমাজসেবী ললিত শর্মা দের উৎসবে রয়েছে দিন চলবে পুরো কালকে দিন হবে আর এগাম এগারো পণ্ডিত রাজস্থান থেকে এসছে বিশেষ আমাদের গুরুজির ক বছর দিয়ে ভাবছিলাম যে একটা সমাজ কল্যাণে একটা এরকম করি যাতে যা এখন ভারতের অবস্থা চলছে কোনো বেমারি কোনো কি একটা ভালো শান্তি করতে পাই এটা চেষ্টা করছিলাম সোশ্যাল ওয়ার্ক করি এটা তো মিডিয়া জানে তবে গুরুজিকে চার পাঁচ বছরের চেষ্টা করছিলাম এইবার আমি গুরুজিকে পেলাম আমার খুব সৌভাগ্য যে আমি গুরুদেবকে পেলাম আর খুব গুরুদেবকে রিকোয়েস্ট করলাম যে একবার একটা করুন তাই গুরু এলো এবার করছে আপনারও ইন্টারভিউ নিয়েছেন আর বিশ্ব শান্তির জন্য করছি এটা কোনো আমাদের কোনো পলিটিক্যাল এখানে ফান্ডা নেই বা এখানে বিশ্ব শান্তি সবাই শান্তি থাকুক সুখ থাকুক এইখানে প্রথমবার এখানে অফিসে করলাম আর প্রত্যেক বছর গুরুদেব যদি টাইম থাকে বললাম না আমার গুরুদেব কাছে তো টাইম থাকে না টাইম থাকলে প্রত্যেক বছরই হবে আগে মায়ের কৃপা কাছে প্রার্থনা রে করলাম যে মা এইবার আবার যেন ঘুরে কোভিড কয়েকদিন শুনছি কোভিডটা যেন আর ঘুরে না আসে সবাই ভালো থাকুক সুস্থ থাকুক से काबुल है देखिए हमारी सनातन परंपरा में देवी की उपासना शक्ति की उपासना का बड़ा महत्व है और इसी सनातन परंपरा में नव वर्ष के प्रारंभ से ही लेकर के नौ दिनों तक शक्ति की उपासना का विशेष महत्व बताया गया है और हमारी इसी सनातन परंपरा में चार नवरात्रि होती है इसमें से दो नवरात्रि प्रकट रूप में होती है जो चैत्र की नवरात्रि है जहाँ से नव संवत्सर प्रारंभ होता है उसे नव बासंती नवरात्र कहते हैं और इसी प्रकार से जो शारदीय नवरात्रि होती है तो बंगाल में आपके यहाँ शारदीय नवरात्रि का विशेष विधान पूजन का होता है तो इसमें भगवती देवी की सप्तती तो दुर्गा सप्तती जी का पठन है उसका विशेष रूप से किया जाता है तो हम यहाँ पर जो ये कर रहे हैं उसका सततंडी अनुष्ठान यानी सप्शती के सौ पाठ और उसमें भी सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य स्वतान्वित मनुष्यो मत प्रसाद न भविष्य न संशय इस मंत्र से संपुटित भगवती का दुर्गा सप्ती का पठन करने जा रहे हैं शक्ति के बिना ऐसा कहा गया है कि शिव भी बिना शक्ति के शव के समान है इसलिए शक्ति की आराधना हमारे सनातन परंपरा में विशेष रूप से कही गई है और क्योंकि इस समय मौसम परिवर्तन होता है वासंती नवरात्र में यहाँ जहाँ से नव संवत्सर प्रारंभ होता है तो मौसम परिवर्तन होता है तो इस समय उपवास करके अपने जो वात पित्त और कफ इन त्रिदोषों को समन करने के लिए नौ दिन तक साधना उपासना करनी चाहिए इससे सभी का आरोग्य बल और ऐश्वर्य की वृद्धि होती है हम ग्यारह पंडित बैठ के पूरा ग्यारह दिन तक ये अनुष्ठान कर रहे हैं इसमें सौ पाठ पूरे होंगे और फिर हवन होगा जो महानवमी है तो महानवमी के दिन हमेशा के जो पूजन और पाठ होने के बाद में विशेष भगवती का जो बलि प्रदान होता है सात्विक बलि जो होती है वो क्रम किया जाएगा सर्व मंगल मंगल ये शिवे सर्वार्थ साधिके गौरी नारायणी नमोस्तुते देखिए ऐसा है हमारे सनातन धर्म में कहा गया है देवा प्रसन्ना दान यज्ञ देवता आदि जो है व्रत दान और यज्ञ से प्रसन्न होते हैं तो नवरात्रि में नवरात्रि तक व्रत करके उपवास करके जो व्रत आदि किया जाता है और देवी की उपासना की जाती है उसे सभी भक्तों के मनोरथ सिद्ध होते हैं ऐसे में मंगल कामना करता हूँ वस्तु कल्याण मैं को यही बोलना चाहते माँ भगवती सबके लिए जो है प्रसन्न रहे सबके लिए कल नौ कन्या का हम लोग का यहाँ पर पूजन है हम लोग यही कामना करेंगे सबका जो है कल्याण हो तो यही कामना करते हैं कि भारत में विश्व में शांति रहे और समाज में एकता बनी रहे भाईचारे की कामना बनी रहे एम एम हैंग लिंक, लिंक, लिंक चामुडाई विचेष जाप से पूरा दुख दूर होता है और सभी धर्म हम एक रहें हम सब भारती हैं और इस नवरात्रा के प्रारंभ में ग्यारह देव नवरात्रा करने से सुख शांति और धन धान्य की कभी कभी कमी नहीं रहती है और सुख संपत्ति की पूर्ति होती है और हम तो भगवान से भगवती नव दुर्गा से यही प्रार्थना करते हैं सब में शांति रहे विश्व में शांति रहे और सब में कल्याण हो तथास्तु